नमस्कार मी अमोल राजपूत बातमीकट्यामध्ये आपल्या सर्वांचं स्वागत शिरपूर हे शिव महापुराण कथेचा आज चौथा दिवस आहे रात्रीची वेळ आपण या ठिकाणी आलो आहोत शिरपूर शिव कथेसाठी झारखंड येथील एक तरुण आलेला आहे जो सायकलवर झारखंडच्या रांची जिल्ह्यातून बारा ज्योतिर्लिंगांचे दर्शन घेण्यासाठी निघाला होता त्याला रस्त्यावर महाशिवपुराण कथेची माहिती मिळाली आणि तो थेट शिव कथेच्या ठिकाणी आलेला आहे आपण त्याच्याशी बातचीत करणार आहोत तो कसा आला महाशिवपुराण कथेची माहिती त्याला कुठे मिळाली या संदर्भ में जैसी बातचीत करना रहा क्या नाम है आपका मेरा नाम राकेश महातो तो सबसे सब पहले मैं सभी महाराष्ट्रवासी को हर हर महादेव मेरी तरफ से तो मैं झारखंड से बाहर जोत में चार धाम के लिए मैं निकला हूँ पहला सितंबर से निकला हुआ था तो मैं छह जतोलिंग और तीन धाम हो चुका है मेरा और तो इसे मैं जा रहा था घृष्णेश्वर को जा रहा था तो, तो प्रकाश अमल की एक जगह है वहाँ मेरे को एक भैया मिला वो सब कुछ बताया कि वहाँ का भी रहस्य बताया और यहाँ कथा चला था इसका भी रहस्य बताया कि इधर से चले जाना होगा तो अभी केदारेश्वर का दर्शन करके और जिसको दक्षिण काशी नाम पे जाना जाता है वहाँ दर्शन करके इसके बाद में कथा के लिए आया तो मैं तीसरा दिवस में यहाँ पहुँचा था आज मैं दूसरा दिन है तो साइकिल साइकिल से आप है, है। मैं झारखंड से मेरा साइकिल से आ रहा हूँ पूरा मैं लगभग तीन महीना हो चुका मेरा और मैं लगभग सात हजार पाँच सौ किलोमीटर को भर करके यहाँ तक तो पहुँचा हुआ है सिरपुर में और क्या बताओगे यहाँ का मा, माहौल आपने देखा कैसा लग रहा है तो यहाँ भैया लोग अनिल राजपूत बोल के भैया मिला था हाँ। वो हमको बहुत सपोर्ट किया था यहाँ भी बहुत सपोर्ट किया था तो वो भैया को मेरी तरफ से हरा महादेव और यहाँ का भी जो शिव महापुराण कथा हो रहा है तो बहुत अच्छा हो रहा है और बारह ज्योतिर्लिंग आप दर्शन करने वाले और आपको कथा मिली कैसा लग रहा है मतलब बहुत अच्छा लगा मतलब रास्ते में बारह ज्योतिर्लिंग के साथ वो कथा भी मेरे को सुनने के लिए मिला तो बहुत अच्छा लगा मेरे को भी और भी कथा होने वाला है वहां पे भी मैं जाऊंगा तो मेरा साथ में कोई भी दिक्कत आता है मैं खुद कर लेता हूँ नक्कीच हा तरुण झारखंडून आलेला आहे रांची जिल्ह्यातून आलेला आहे आणि भारत ज्योतिर्दिंग पूर्ण करण्यासाठी सायकलवर त्यांनी प्रवास सुरू केलेला आहे त्यांना रस्त्यावर महाशिवपुराण कथेच माहिती मिळाली आणि ते तो थेट प्रकाशापासून सायकलवर या ठिकाणी पोहोचले शिरपूर ठिकाणी आणि कालपासून ते कथेसाठी या ठिकाणी थांबलेले आहेत कथा पूर्ण केल्याशिवाय ते जाणार नाहीत असं त्यांच्याकडे त्यांच्याकडून सांगण्यात येत आहे লাম লাভ লোক হ্যাঁ মহাশিপুরানি এত দিস অমোল রাজপুত শিরপুর